हेलो दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये है मेरा फ्लिपकार्ट अकाउंट और मैं यहाँ पर माई ऑर्डर पर क्लिक करता हूँ। और जैसा कि आप देख पा रहे हैं मैंने फ्लिपकार्ट से काफ़ी कुछ मंगाया है और यहाँ पर मैंने अभी 21 तारीख को ये अपनी बाइक स्प्लेंडर प्लस के लिए एंटी थेफ्ट सिक्योरिटी अलार्म मंगाया है। और जैसा कि आप देख पा रहे हैं 21 तारीख को मैंने इसे ऑर्डर किया था और पैक भी 21 तारीख को हो गया है। और आप देखते हैं ये मेरे पास 1 से 2 दिन के अंदर पहुंचने वाला है। जैसे ये मेरे पास पहुंचता है इसकी अनबॉक्सिंग की वीडियो आपको मेरे यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगी और इसे बाइक में कैसे लगाते हैं उसकी वीडियो भी आपको मेरे यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगी। तो इसलिए वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए।